प्रियांश केक कट कर रहे हैं नानी के साथ न्यू ईयर का। और मोए मोए नहीं हुआ है अभी, और मैं अपना ब्लॉग बना रही हूँ और कोमल पता नहीं क्या कर रही है। और काजल यहाँ पे पता नहीं, मैं तो इन्फ्लुएंसर हूँ ना, आप सबको पता है। काजल पता नहीं क्या है वो नहीं पता। सॉन्ग चलाऊं? अच्छा, तो अब प्रियांश फेवरेट सॉन्ग आने वाला गुलाब जैसा खेला। तो अब प्रियांश मौसी से कह रहा है सॉन्ग लगाने के लिए, वो लगा रहा है। तो भाई हमने तो अपना न्यू ईयर का वेलकम किया अपने ही घर में हाउस पार्टी करके, और हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि हमेशा हम बाहर जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा रश होता है, तो सोचा अपने प्यारे प्यारे कोजी कोजी घर में ही कुछ ना कुछ अच्छा करें और सेलिब्रेट करते हैं। क्या आपका फेवरेट सॉन्ग है? भाई नहीं है, अच्छा भाई है तू ही। कर कर ये अरुणा कर। ये देखो क्या हमने मोबाइल से ब्लॉगिंग कर रहा है। जल्दी आ जाओ, नाश्ते में आ रहा है। तेरी मम्मी की जय चीज बनाई तू मेरी आई बनाई जिंदगी की बात मेरी याद लगा जैसे दिया सलाई मैं इंटरनेशनल मेरा बच्चा सेक्सी बाकी सो मैं तेरा काका तू मेरी कोको अब देखते हैं क्या किसको बुलाता है। जा जा मामा जा। चल बैग बॉटल है काले दिख रही है। प्याज के खोपड़े में रख दे कुछ। डांस वांस सब हो चुका, बारी थी खाने की। तो ये था सैंडविच जो कायल ने बनाया था, बहुत ही ज़्यादा यम था ये और काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। और ये वेजी सैंडविच था, इसमें पनीर, लेटस और अनियन, टमाटो ये सब था और हरी चटनी। काफ़ी ज़्यादा सिंपल एंड टेस्टी था। और ये हम बॉन फायर कर रहे थे, बहुत इन्जॉय कर रहे थे। ठंड तो बहुत ज़्यादा हो रही थी तो हम ये बॉन फायर कर रहे थे और घर में बहुत ज़्यादा मज़े आए, सबने बहुत इन्जॉय किया। बाहर तो हम जाते ही रहते हैं, लास्ट ईयर भी हम गए थे किसी रूफटॉप कैफ़े में, और इस बार हमने सोचा कि चलो घर में ही बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं आपस में ही। तो ये मम्मी बना रही थी, इसको लिट्टी कहते हैं, और इसके अंदर स्टफिंग थी सत्तू की, किसी में पनीर की, किसी में आलू की। तो ये थे बेक्ड, और जो फ्राई करके भी बनते हैं दाल बाटी, ये बाटी टाइप के ही होते हैं पर ये बाटी से अलग होते हैं। ये है लिट्टी, और लिट्टी चोखा और दाल, ये सब मम्मी ने और काजल ने प्रिपेयर करा था। काफ़ी ज़्यादा अच्छा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डिनर था। और ये मम्मी बना रही थी, सेक रही थी, मुझे तो आता ही नहीं है ना, कायल को आता है, तो ये मम्मी ही बना रही थी। और स्पेशली हमने बोला था मम्मी न्यू ईयर पर ऐसा आप बनाना, काफ़ी दिनों से खाया नहीं है, सर्दियों में खाने के मज़े ही कुछ और होते हैं। बैठ जाओ।
अच्छा मौन बैठेगी इस पे, अच्छा वाह। नानी बैठी है इसकी। प्यांस अच्छा लगा तुमको? हैं प्यांस? आज बोला नो नहीं अच्छा लगा। अच्छा लगा बाबू, हाय करो, हाय हाय। बस वीडियो बनाओ नानी की। प्यांस अपनी नानी की वीडियो बना रहा है। प्यांस के पास भी उसका पर्सनल मोबाइल है, पता नहीं पहले इतने देख लीजिए आप लोग। पता नहीं कौन सा जमाने का है, ये नहीं पता। कितने अच्छे हैं। हाँ तो ये पूरी थाली रेडी है। इसमें है दाल और ये मूंग की दाल का हलवा, ये है चोखा और अनियन का सैलेड। और ये इतना ज़्यादा टेम्पटिंग था ना, मैं आपको क्या बताऊं कि जो घर का खाना होता है ना, जो बहुत ही प्यार से बनाया होता है, उसका टेस्ट अलग ही लेवल का होता है, उसकी बात ही अलग होती है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितना ज़्यादा अच्छा है, और खा के भी बता रही हूँ कितना ज़्यादा टेस्टी और यम्मी है। नेटफ्लिक्स एंजॉय करते करते आप सब लोग डिनर कर रहे हैं। डिनर तो मैं भी कर रही हूँ, बट मैंने सोचा पहले अपना व्लॉग कंप्लीट किया जाए। कैसा लगा खाना? ध्रुव तो गूंगा है क्योंकि ध्रुव सदमे में, क्योंकि कल ध्रुव का एग्जाम है। चीनू कैसा लगा खाना? चीनू तो ऑल टाइम डाइट पे रहता है, तो उसको पता नहीं चलती है। नोची नोची। यहाँ पति और पत्नी खाना खा रहे हैं। इतना प्यार है, देखो गर्ल्स, कपल गर्ल्स, कपल गोल्स। दीदी अपने प्यारे प्यारे गोल गोले हाथों से जीजू को खाना खिलाई। ला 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 ला। चीनू को जलन हो रही है। मम्मी ने आज बनाया बहुत टेस्टी आज का डिनर। तो मुझे सबसे ज्यादा अच्छा क्या लगा बता इसमें? एक चीज बता को। मैंने हलवा पहले खा लिया है क्योंकि हलवा मेरा फेवरेट है। हाँ अब ध्रुव तू बता। कुछ नहीं तो खा क्यों रहा है? हैं छोड़ देना, जिंदा रहेंगे। अभी रुक तेरे पचवाते हैं तेरे कूट कूट के। और आपको सबसे ज्यादा क्या अच्छा लगा आज के डिनर में? मेरे को जो बाटी की दाल है ना बहुत टेस्टी लगी। अच्छा जो कि ये है, हम ऑलमोस्ट फिनिश कर चुके हैं सब कुछ। मतलब हलवा तो रखा है हमने, खा के अभी देखा नहीं है। तो चलो मैं आपको खा के ही दिखा देती हूँ कैसा है। ऐसे पैसे बांटता है जैसे इसकी बाप की है। अच्छा सुनो, ये भी बहुत टेस्टी है। मौका मिलते ही कुछ ना कुछ उठाकर जेब में डाल देता है। वैसे आपको ये डिमांड केक कटिंग हुई थी बट मैंने केक नहीं खाया था। और ये पैनकेक था, और ऑरेंज पैनकेक था, ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी था। और ये भी काजल ने बनाया था। डिनर तो मम्मी ने और काजल ने बनाया था, बट पैनकेक तो सिर्फ काजल ने ही बनाया था। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी था, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था। कियांश के लिए भी बनाया था उसने, बट कियांश ने खाया नहीं। जो प्लेन वाला था वो उसने हाफ़ खाया था, हाफ़ मैंने, और चॉकलेट वाला कोमल ने और मैंने हाफ़ खाया था। पेट बहुत ज़्यादा भर चुका था। और न्यू ईयर हमारा कुछ इस तरह से गया, हमने सेलिब्रेट किया। आई होप आपको मेरा ये प्यारा व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें, जिससे कि मेरी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको मेरा वीडियो कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।